सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे स्लाइम। तो सबसे पहले हमको इसमें सॉल्ट लेना है। सॉल्ट लेके हमको इसमें वाटर ऐड करना है। वाटर ऐड करके उसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है जब तक ये नमक घुल ना जाए। मेरे से यहाँ पर गलती हो गई थी, जो आप देख सकते हो, नमक घुला नहीं था और मैंने सरफ नहीं गिरा। सरफ आपको गिरना है जौन सा भी हो, और उसके बाद फ्लोर ऐड करना है। फ्लोर ऐड करके उसको मिक्स करना है। फिर उसके बाद में फ्लोर और ऐड करना है जब तक और गाढ़ा ना हो जाए। फिर उसके बाद कोई भी कलर ऐड कर दो। यहाँ पर मैंने पाउडर कलर ऐड कर दिया, मतलब चॉक का कलर होता है जो ऐड कर दिया, इसलिए और भी गलती हो गया। आप फूड कलर या फिर वो पेंटिंग कलर यूज़ कर सकते हो। तो फिर इसको मिक्स करते रहना है, और उसमें थोड़ा सा कलर और मिक्स कर दिया हमने, और फ्लोर ऐड करके और भी कर लिया। और फिर बाद में कोई भी तेल जो भी आपके घर पे है, मोस्टली है जो भी आपके घर पे, वो डाल देना। मैंने ऑलिव ऑयल डाल दिया यहाँ पर। तो ऑलिव ऑयल डाल के मैंने इसको मिक्स कर लिया, और मुझे बाद में पता चला कि मैंने ये गलती कर दी। आप मत करना गलती, वैसे तो बन जाएगा। सो हमने और फ्लोर ऐड कर दिया, और हम यहाँ पर एक्टिवेटर और ग्लू भी यूज़ कर सकते थे, पर वो तो बाहर की चीज़ हो गई। हमने तो होममेड स्लाइम बनाना था। बाय।